मेरी रूह आगे बढ़ रही है, वो देखती है वनों की अलौकिक शोभा। बाएं हाथ की ओर कुंज निकुंज की अपार शोभा, फूलों की अद्भुत शोभा, फूलों के महल, फूलों की सिजिया हिंडोली, नहरे च बच्चों की अपार शोभा, सुगंधी नरमाई की अपार शोभा। और दाहिने हाथ की ओर बड़ो वन, मधुवन और महावन के वनों की बेमिसाल शोभा, अति सुंदर आकाश को छूते प्रतीत होते हुए वृक्षों की आभा। रूह कुछ उत्तर की ओर चलती है और आगे बढ़ती है, फिर पूर्व दिशा की ओर मुड़कर नहर की पाल से होते हुए आगे बढ़ रही है। सुंदर नहर की शोभा, नहर में अति सुंदर निर्मल जल, जल रोसों की अपार शोभा, वन तरफ वन रोसों की शोभा, ऊपर वनों का शीतल चंद्रमा। रू आगे बढ़ रही है, रू को वह पल याद आते हैं जब वह आपशेरा जी, श्यामा जी और सखियों के संग इन वनों में रमन करती है, प्रेममयी क्रीड़ाएं करती है, नहरों के जल में अठखेलियां करना। तो वनों में आए सुंदर फूलों के हिंडोलों में बैठ के झूलना, वनों की चांदनी पर दौड़ लगाना, वन में रमन करते पशु पक्षियों की असवारी करना, पशु पक्षियों की तूही तूही, पीयू पीयू की मधुर गुंजा। रू आगे बढ़ रही है, खुद को खेल पुल पर महसूस करती है, यमुना जी पर आया खेल पुल, अति सुंदर मोहला, भूम दर भूम थम्बों की मेहराबों की अजब शोभा। और मेहराबों में आए सुंदर कंचन जड़ित हिंडोले फूलों से सुसज्जित। रूह पुल पर आती है तो ऐसा महसूस होता है कि नीचे से जल गुजर रहा है, जल की शीतलता, जल का स्पर्श, मानो जल भी रूह के चरणों को छूना चाहता है। हिंडोले पुकार उठते हैं, आओ मेरी रूह झूला झूले। रूह झूले पर बैठती है और झूला झूलती है। अति सुंदर समा, जल की शीतलता, ठंडी हवा के झोंके, खुशबू के झोंके। पशु पक्षी उमड़ उमड़ कर आते हैं, रूह को अनुभव होता है कि वह आप शिरा जी, श्यामा जी और सखियों के संग खेल पुल के हिंडोलों में खींच रही है। आप पिया शिरा जी, श्यामा जी की नुरानी मुखारविंद को निहार रही है। पिया जी का अति सुंदर नुरानी मुखारविंद, रूह अपने महबूब के उज्जवल रंग और उज्जवल रंग में झलकती लालिमा को एक तक देखती है। पिया जी का मुख कमल, उनकी सलूकी नाजुकी, उनके मस्तक की सलूकी और सुंदर अर्श की गोल वर्ण में लालिमा लिए मस्तक पर तिलक अति सुंदर लग रहा है। उनकी तिरछी नयन, चंचल गंभीर नयन और प्रगति के दर्शन। और मेरी श्यामा महारानी, रानी मुखारबिन, उनके नूरी मस्तक पर बींदा, उनमें आया मानिक मोती का जड़ाव, तिरछी नेत्र कमल, उनकी चंचलता गंभीरता और शीश कमल पर राखड़ी जिसमें माणिक का जड़ाव अद्भुत है, मांग में सिंदूर भरा हुआ। और श्यामा महारानी साड़ी का पल्लू कुछ इस अदा से ले रही है कि राखड़ी बालों पर आई स्वर्ण पट्टिका
श्रवण अंग में धारण किए कर्ण फूल और नूरी कंठ में धारण किए हार, इन सब की शोभा साड़ी में से झलकती हुई प्यारी दिख रही है। तू इन सुखों में मगन, इन सुखों के एहसास में डूबी केल पुल की अतिशय सुंदर शोभा को निरख रही है। केल पुल की भूम दर भूमाई शोभा और केल पुल से जमुना जी के सुंदर नजारे, जमुना जी की जल पोस पर आए देवरियों की शोभा, और केल पुल से होकर केल पुल के तले से होकर जब जमुना जी जाती हैं, तो 10 नहरों के रूप में प्रत्येक नहर अपना अलग ही रंग लिए अपनी अलग ही खुशबू से रूह को महकाती हुई, केल पुल की चांदनी की अजब शोभा, अति सुंदर शोभा, रूह पुल को पार करके पाल पर आती है और अपने बाएं हाथ की ओर मुड़कर दक्षिण दिशा की ओर चलती है।